और महालक्ष्मी सेल्स आपके लिए तैयार है लेटेस्ट कंज्यूमर अपलायसेज के साथ ब्रांडेड एयर कंडीशनर्स बेस्ट ब्रांड्स बेस्ट ऑफर्स के साथ आपके लिए अवेलेबल है महालक्ष्मी सेल्स में एयर कूलर जो आपके पूरे घर में ठंडी हवा से आपके दिन को और खुशनुमा बनाए सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर डबल डोर रेफ्रिजरेटर इन्वर्टर बैटरी डीप फ्रीजर्स विजी कूलर एलईडी टेलीविजन सेमी एंड फुल्ली ऑटोमैटिक वॉशिंग मशीन वॉटर प्यूरिफायर आर ओ प्लस यू आटा चक्की वॉटर डिस्पेंसर्स वॉटर कूलर्स मिनी रेफ्रिजरेटर्स के बेस्ट ऑफर्स के साथ आपके लिए अवेलेबल है महालक्ष्मी से सिंधी समाजा आराध्या देव भगवान श्री झूलेलालोधा अपशब्द बोलना अमित बघेल उल्लासनगर तीव्र संताप व्यक्त कर अमित बघेल मुर्दाबादच्या घोषणा देत भाजप पक्षाच्या बॅनर खाली शेकडो कार्यकर्ते लोक रस्त्यावर उतरले अमित बघेल यांनी सोशल मीडियावर भगवान श्री जुलेलाल आणि सिंधी समाजाबद्दल आक्षेपार्ह वक्तव्य केल्यानं समाजाच्या भावना दुखावल्या गेल्यात या निषेधार्थ आमदार कुमार ऐलानी सुलभताई गायकवाड जिल्हाध्यक्ष राजेश वधारिया यांच्या नेतृत्वाखाली परिमंडळ चार चे पोलीस उपायुक्त सचिन गोरे यांना निवेदन देऊन बघेल यांच्यावर कठोर कारवाई करण्याची मागणी केली भाजप नेत्यांनी यावेळी सांगितलं की इष्ट देवतेबद्दल अपमानकारक वक्तव्य कोणत्याही परिस्थितीत सहन केलं जाणार नाही अमित बघेल याच्यावर तातडीने गुन्हा दाखल करून कठोर कारवाई करण्यात यावी अन्यथा आंदोलन अधिक तीव्र केलं जाईल आज आम्ही निवेदन दिलं साहेबांना ते आपले शिंदू बांधव आहेत त्यांचा दे भगवान जो जे आहेत यांच्याबद्दल जे अपशब्द वापरलेले आहेत आणि तो बघेला अमित बघायला त्याच्या विरुद्ध आम्ही आज इथे एफ आय आर दर्ज केलेली आहे आणि त्याला कठोरात कठोर शिक्षा व्हावी असं आम्हाला वाटतं आणि जे चे, जे बांधवांचे मन दुखवलेले आहेत त्यांना न्याय मिळाला पाहिजे हमारे इष्टदेव के लिए अमित जीने, जीने जो अपशब्द बोले है वो हमारे लिए, बहुत ही गलत शब्द पहली बार ऐसा हमारे समाज के लिए सिंधी समुदाय के लिए इष्ट देव के लिए किसी ने बोला है उसका हम निषेध करते हैं आज हम लोग डीसीपी साहब के पास उसके लिए एफ दर्ज किया कि उसके ऊपर कड़ी सी कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए आज हमारी सिंधी समाज न सिर्फ उल्लासनगर में लेकिन इस पूरे देश भर में और प्लस वर्ल्ड में सिंधी समाज ऐसी जात है जो सिर्फ सेवा भावना स्कूल चलाना हॉस्पिटल चलवाना धर्मशाला आदि बिजनेस करना हम लोग आज पाकिस्तान छोड़ के आए है यहाँ पे धर्म के लिए कि हमें धर्म परिवर्तन नहीं करना है इसके लिए हम लोग यहाँ पे आज हम लोग हिंदुस्तान में आके बसे हम लोग छोटे से उद्योग में से आज इस लेवल तक पहुँचे हैं कि हम इज्जत से दाल रोटी खा के अपना पेट गुजरान करके यहाँ पे आके हमारी समाज बसे हैं कोई कहाँ पे कोई कहाँ पे कोई कहाँ पे, पे आज हम लोग इष्ट देव के लिए जो उन्होंने अपशब्द बोले हैं उसका निषेध करते हैं और उसके ऊपर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए ऐसी मांग हमने डीसीपी साहब के साथ की है हमने आज डीसीपी साहब को जो निवेदन दिया है अमित बघेल नाम के एक पागल व्यक्ति ने सिंधियों के इष्ट देव के लिए उपशब्द कहे हैं और सिंधियों को पाकिस्तानी कहा है तो हमने डी साहब को बताया कि हम लोग यूनाइटेड इंडिया में सिंध प्रांत से बिलोंग करते हैं और हमने अपना धर्म नहीं छोड़ा हमने अपना देश छोड़ दिया और हम उसी यूनाइटेड इंडिया के इस मुंबई भाग्य में महाराष्ट्र प्रदेश में हम आ गए और जो उन्होंने हमें पाकिस्तानी वर्ड कहा है जिसका हम लोग निषेध करते हैं और जो झूलेलाल भगवान के लिए उन्होंने उपशब्द कहे हैं उससे हमारी धार्मिक भावनाएं अहित तो हुई है तो हमने इसके लिए डीसीबी साहब से कह के आज यहां पर एफआईआर की है जो एफआईआर के ऊपर उनके ऊपर कड़क से कड़क कार्रवाई होनी चाहिए या प्रसंगी शेरी लोंड जय शर्मा कमल पंजाबी संजू राम रखा दिलीप गंगवानी राखी बरोड विकी गुरुना ने रमाकांत तरे मोटा संख्य ने सिंधी भाषिक उपस्थित होते ब्यूरो रिपोर्ट स्वानंद मीडिया उल्लासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानन ला सबस्क्राइब करा आणि बेल वर क्लिक करा